Hello everyone, this is Padmanabh Sharma and in this video we will discuss about the जिसमें हम तीन illustration पढ़ेंगे and also we will discuss about the difference between contract and agreement. So let's begin our video. तो पहला इलस्ट्रेशन हमारा ये है कि पर्सन ए है और एक उसका दोस्त है। ए ने अपने दोस्त को ऑफ़र दिया कि क्या तू होटल में खाना खाने चलेगा, तो उसके दोस्त ने एक्सेप्टेंस दी कि हाँ बिल्कुल चलते हैं। और दोस्त ने ये भी बोला उससे कि जब तक मैं वहाँ पर पहुँचूँ तो सारी चीज़ ऑर्डर करके रखना। ए ने बोला कि ठीक है। अब ए जो है वो ऑर्डर करके रखता है सारी चीज़ और वो अपने दोस्त का वेट करता है। फिर वेट करते करते वो दोस्त आता ही नहीं है और फिर उसका दोस्त ये बोलता है कि सॉरी भाई मैं तो नहीं आ पाऊँगा। अब ए का तो यहाँ नुकसान हो गया क्योंकि उसने सारी चीज़ ऑर्डर करके रखी हुई थी। तो अब ए को गुस्सा आया अपने दोस्त के अगेंस्ट और उसने अब ये सोचा कि अब तो मैं मेरे दोस्त के अगेंस्ट केस फाइल करूँगा। तो फ्रेंड्स क्या लगता है आपको, यहाँ पर केस फाइल होगा या नहीं? क्योंकि नो डाउट जो उसका दोस्त है उसने वादा तोड़ा है और ए का नुकसान भी हुआ है। तो क्या लगता है आपको, यहाँ पर केस फाइल हो सकता है या नहीं? आप जब तक ये सोचिए जब तक हम दूसरे इलस्ट्रेशन पे आते हैं। तो दूसरा इलस्ट्रेशन हमारा ये है कि हस्बैंड वाइफ है। हस्बैंड सुबह ऑफिस जाते जाते अपनी वाइफ से बोलता है कि क्या तुम शाम को शॉपिंग पे चलोगी, वहाँ पर तुम अपना नेकलेस भी ख़रीद लेना। वाइफ खुश हो जाती है कि हाँ बिल्कुल। हस्बैंड बोलता है कि चलो ठीक है मैं शाम को आऊँगा, तुम रेडी रहना। अब वाइफ जो है रेडी रहती है। अब जैसे ही हस्बैंड शाम को आता है और फिर वाइफ बोलती है कि अपन चलें अब शॉपिंग पे, मैं रेडी हूँ। फिर हस्बैंड मना कर देता है कि नहीं वो तो मैंने ऐसे ही बोल दिया था। तो यहाँ पर वाइफ को गुस्सा आ जाता है। तो अब वाइफ को गुस्सा आता है और फिर वो बोलती है, वो सोचती है कि अब तो मैं मेरे हस्बैंड के अगेंस्ट कोर्ट में केस करूँगी। तो फ्रेंड्स क्या लगता है इसमें आपको कि यहाँ पर कोर्ट में केस फाइल हो सकता है या नहीं? आप जब तक वापस मैं रुकता हूँ यहाँ पर और आप जब तक सोचिए, हम तब तक तीसरे इलस्ट्रेशन पे आते हैं। थर्ड इलस्ट्रेशन हमारा ये है कि पर्सन ए है और एक पर्सन बी है। पर्सन ए ने बी को ऑफ़र दिया कि पर्सन बी क्या तुम मेरी बाइक 10,000 रुपये में ख़रीदोगे? पर्सन बी ने एक्सेप्टेंस भी दी कि हाँ बिल्कुल मैं तुम्हारी बाइक 10,000 रुपये में ख़रीदूँगा। अब यहाँ पर दो चीज़ हो सकती है, या तो पर्सन बी एक्सेप्टेंस दे के बाद में ये बोल दे कि अब मैं तुम्हारी बाइक नहीं ख़रीदूँगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि पर्सन बी ए के पास 10,000 रुपये लेके आया और जैसे ही 10,000 रुपये लेके आया तो ए ने उसे मना कर दिया कि अब मुझे मेरी बाइक नहीं बेचनी। तो हम यहाँ पर वापस ये देखेंगे कि क्या यहाँ पर एक दूसरे के अगेंस्ट कोर्ट में केस फाइल हो सकता है या नहीं। अब सबसे पहले हम ये मतलब कोर्ट में केस फाइल होगा या नहीं, हम इसको समझने के लिए सबसे पहले हम एक और चीज़ समझते हैं इन तीनों इलस्ट्रेशन में, कि जो पहला इलस्ट्रेशन है क्योंकि उसमें दोस्तों में बात हो रही है तो उसे हम सोशल एग्रीमेंट बोल रहे हैं। तो इसमें हम ये देख रहे हैं कि क्या इसमें कंसिडरेशन मीन्स समथिंग इन रिटर्न मौजूद है या नहीं। तो कंसिडरेशन तो सिर्फ दोस्तों को मिल रहा था। कैसे? क्योंकि ए ने तो दोस्तों को खाना खाने के लिए बुलाया था। अब जो बिल जो पे करना था उस खाने का वो तो ए करता, तो ए को तो कुछ मिल ही नहीं रहा था कंसिडरेशन के बजाय। समथिंग इन रिटर्न मौजूद नहीं था। कंसिडरेशन समथिंग इन रिटर्न तो सिर्फ दोस्तों को मिल रहा था, खाना खा के चले जाता। अब ए को तो कुछ भी नहीं मिल रहा था, तो यहाँ पर समथिंग इन रिटर्न था? बिल्कुल नहीं था। दूसरा इलस्ट्रेशन है क्योंकि उसमें घर की बात है और हस्बैंड वाइफ में बात है तो उसे हम डोमेस्टिक एग्रीमेंट बोल रहे हैं। अब इसमें हम ये देखते हैं कि समथिंग इन रिटर्न जो कंसिडरेशन है वो है कि नहीं। तो यहाँ पर कंसिडरेशन था वो तो सिर्फ वाइफ को ही मिल रहा था क्योंकि शॉपिंग करने तो जो जा रहे थे वाइफ के लिए जा रहे थे, नेकलेस वाइफ के लिए ही लाते हैं। तो क्या यहाँ पर हस्बैंड को कुछ मिल रहा था? बिल्कुल नहीं मिल रहा था। तो यहाँ पर समथिंग इन रिटर्न जो कंसिडरेशन है वो यहाँ पर मौजूद था या नहीं? बिल्कुल नहीं था, क्योंकि सिर्फ ना तो वाइफ को ही कंसिडरेशन प्राप्त हो रहा था, हस्बैंड को तो कुछ मिल ही नहीं रहा था। फिर जो तीसरा इलस्ट्रेशन है क्योंकि इसमें लेन देन की बातें हैं तो इसमें हम कमर्शियल एग्रीमेंट बोल रहे हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि समथिंग इन रिटर्न है या नहीं। देखिए, अगर ए अपनी बाइक बेच रहा है बी को तो उसे जो कंसिडरेशन है वो क्या मिल रहा है? वो 10,000 रुपये बाइक बेचने के बदले। और जो बी है उसे कंसिडरेशन क्या मिल रहा है? 10,000 रुपये देने के बदले वो बाइक मिल रही है। तो ए के लिए कंसिडरेशन है ये 10,000 रुपये और बी के लिए जो कंसिडरेशन है ये बाइक है। तो क्या यहाँ पर समथिंग इन रिटर्न है? बिल्कुल है, दोनों के लिए कंसिडरेशन मौजूद है। अब हम उस पर आते हैं कि क्या इन तीनों इलस्ट्रेशन में केस फाइल होगा या नहीं। तो जो पहला इलस्ट्रेशन था जिसे हम सोशल एग्रीमेंट कह रहे हैं,
क्या उसमें ए ने सोचा था कि दोस्त अगर नहीं आया उसका तो मैं कोर्ट में केस फाइल करूँगा? नहीं सोचा था। इसका मतलब सोशल एग्रीमेंट में ये होता है कि हम ये प्रिज्यूम करते हैं, प्रिजम्पशन लेते हैं कि देयर विल बी नो इंटेंशन टू क्रिएट लीगल रिलेशनशिप। यहाँ पर कोर्ट में केस फाइल नहीं होगा। फिर हम दूसरे इलस्ट्रेशन की बात करें जिसे हम डोमेस्टिक एग्रीमेंट बोल रहे हैं, इसमें भी क्या ये सोचा था कि अगर हस्बैंड नहीं ले गया तो मैं कोर्ट में केस फाइल करूँगी? नहीं सोचा था। तो इसमें भी यह है कि देयर इज़ नो इंटेंशन टू क्रिएट लीगल रिलेशनशिप नहीं थी, तो यहाँ पर भी कोर्ट में केस फाइल नहीं होगा। फिर हम कमर्शियल एग्रीमेंट की बात करें तीसरे इलस्ट्रेशन में, इट इज़ प्रिज्यूम्ड दैट देयर वॉज ए इंटेंशन टू क्रिएट लीगल रिलेशनशिप। तो कमर्शियल एग्रीमेंट में हम एक दूसरे के अगेंस्ट केस फाइल कर सकते हैं। तो अब हम ये भी देख लेते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट में क्या डिफरेंस है। व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन कॉन्ट्रैक्ट एंड एग्रीमेंट। तो जो एग्रीमेंट है वो दो टाइप के होते हैं, एक तो लीगल एग्रीमेंट होते हैं और इलीगल एग्रीमेंट होते हैं। और कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है कि हर वो एग्रीमेंट जो कि इन्फोर्सिएबल बाय लॉ है उसे हम कॉन्ट्रैक्ट करें। और एग्रीमेंट क्या बोला, दो टाइप के होते हैं, लीगल एग्रीमेंट और इलीगल एग्रीमेंट। अब जो लीगल एग्रीमेंट होते हैं, जब लीगल एग्रीमेंट आते हैं तभी वो कॉन्ट्रैक्ट बनते हैं। अगर वहाँ पर इलीगल एग्रीमेंट रहा तो वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट नहीं बोलेंगे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन यही बोलती है कि हर वो एग्रीमेंट जो कि इन्फोर्सिएबल बाय लॉ है उसे हम कॉन्ट्रैक्ट कह रहे हैं। तो आई होप यू अंडरस्टैंड इट। आखिरी में हमारा ये है निष्कर्ष इस वीडियो का कि हर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट होते हैं, बट एवरी एग्रीमेंट इज़ नॉट एन कॉन्ट्रैक्ट। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात थी कि हर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट होते हैं बट हर एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। दैट्स ऑल फॉर टुडे, एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो सो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।